अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। तो वेलकम टू माय एन अदर वीडियो। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम इस स्पीकर को वायर लगाने का, ये वाली वायर कैसे लगाते हैं अगर हमारी ये वाली वायर जो इसकी है वो ख़राब हो जाए, ये मतलब कि ये भी चीज़ ख़राब हो जाए तो हम इसको ये नई वायर लगाएंगे। ठीक है, तो वायर जैसे कि हमारी ये दोनों स्पीकरों के ऊपर हमने ये वायर कैसे कनेक्टेड करनी है तो आज की इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो हमने क्या करना है, ये जो वायर लगी हुई है ये वाली इसकी, ठीक है, इन सारी वायर को मैंने निकाल देना है। ये वैसे 4 पोल वाली है, ठीक है, ये देख रहे हैं, और जो मैं लगाऊंगा वो 3 वाली है। ठीक है, ये 3 पिन वाली, ठीक है, ये 4 वाली है, ये 3 वाली है। आपको दोनों में डिफरेंस दिखा दूं मैं। तो जो आपने करना क्या है, दोनों को ये देखें, 4 पोल वाली इसकी जेनवन है और जिसके ऊपर 3 पॉइंट है वो आपने लगानी है, मतलब कि ये हमने लगानी है ये वाली वायर। ठीक है, तो ये वायर कैसे लगाएंगे ये आज की इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताऊंगा। आपने करना क्या है, हमने ये वाली जो मुकम्मल वायर है इसकी ये निकाल देनी है। ठीक है, अभी मैं निकाल के उसके बाद आपको कनेक्शन का तरीक़ाकार बताऊंगा, क्योंकि इसके अंदर से तो वायरें काफ़ी निकल रही हैं। ठीक है, इसके अंदर से वायरें निकली हैं 4, तो हमने जो अब लगाएंगे उसकी 3 वायरें बना के कैसे लगाते हैं दोनों स्पीकरों को, क्योंकि इसके जो एक स्पीकर था चल रहा था, एक बंद था, तो इसकी वायर का ये पॉइंट यहाँ से पुनः डिस्कनेक्टेड हो गया, अब यहाँ से हो गया। तो मुझे कस्टमर ने कहा है कि हमने माइक इस्तेमाल नहीं करना, तो माइक निकाल दें हमारा, तो सिर्फ स्पीकर ही चल जाए। मैंने सिर्फ गेमिंग के ऊपर आवाज़ सुननी होती है या कोई भी सॉन्ग वगैरह सुनने होते हैं। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं ये वाली वायर लगाऊँगा। तो कैसे लगाते हैं वो आगे वीडियो में आपको मैं बताता हूँ कि कनेक्शन कैसे करने हैं आपने। ये पहले मैं उतार लूँ, उसके बाद आपको बताता हूँ कि कौन सी वायरें बचेंगी और कैसे लगाएंगे। अब आप लोगों ने ये देखें, मैंने वायरें उतार ली हैं। अब आप लोगों ने के पास आएंगी 2-2 वायर्स। ठीक है, एक स्पीकर, इस स्पीकर की 2 वायरें हैं, ठीक है, ये पड़ी हुई है, एक यहाँ पे इस स्पीकर की वायर। ठीक है, ये वाले आपको मैं पेचकस लगा के दिखाता हूँ कौन सा पॉइंट है, ये हमारा ये वाला। ठीक है, ये वाले पॉइंट की एक वायर है, एक वायर ये हमारे पास रेड आ गई और एक गोल्डन, ये दोनों एक ही जगह पे। ठीक है, मतलब कि ये हमारी ग्राउंड पॉइंट है, ये हमारे लेफ़्ट और राइट है, ये हमारा राइट है, ये हमारी लेफ़्ट होगी। ठीक है, अब हमने क्या करना है, जो मैं वायर हमारे पास ये पड़ी है, ठीक है, इसको मैं एक तरफ से, जो इसकी एक पिन है इसको मैं यहाँ से काट दूंगा। ठीक है, काटने के बाद यहाँ से इसके निकलेगी 3 वायरें इसके अंदर से बनेंगी। वो कैसे बनती हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, वो मैं इसको काटता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कैसे बनेंगी। ये देखें, अब आप ये दोनों तारों को अलग अलग करेंगे, मतलब कि ये काटने के बाद तो इस तरह आपके पास 4 वायरें निकलेंगी। ठीक है, आपने क्या करना है, ये दोनों जो गोल्डन वायर नज़र आ रही हैं आपको, ठीक है, आपने क्या करना है, इन दोनों को इकट्ठे कर देना है। ठीक है, और दूसरी जो रेड होगी वो हम यहाँ पे जो हमारी ये बचा हुआ था नीचे स्पीकरों के ऊपर पॉइंट, वहाँ पर लगा दे तो हमारे कनेक्शन पूरे हो जाएंगे। अब मैं आपको दोनों को इनको इकट्ठी लगाने के बाद अब यहाँ पर कैसे कनेक्शन करने हैं वो आपको बताता हूँ। ठीक है, अब जो मेरे पास वो वायर्स बची थी, ठीक है, उन दोनों को मैंने इकट्ठे कर दिया। ठीक है, दोनों वायरों को इकट्ठे कर दिया, गोल्डन वाली को। ठीक है, इसी तरह वो ये हमारी जो रेड और ब्लैक वाइट बच गया। ठीक है, अब वहाँ पे हम इसके कनेक्शन करते हैं। इसके कनेक्शन करने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ कि आपने करना क्या है यहाँ पे। अब आप लोगों ने करना क्या है, जो हमारी दोनों वायरें इकट्ठी आ रही हैं, एक इस स्पीकर की लेफ़्ट की और एक राइट की, जहाँ पे हमने इकट्ठों दोनों को ज्वाइंट किया है, वहाँ पे हमने जो इस तार की वायर के दोनों वायरों को ज्वाइंट किया था वहाँ पे इकट्ठे दोनों को लगा देना यहाँ पे। ठीक है, इसके बाद हमारे पास बचेगी रेड और वाइट जो है वो मैं यहाँ पर लगा दूँगा। ठीक है, ये वाली जगह पे। ठीक है, इस पॉइंट पे एक राइट स्पीकर के ऊपर। ठीक है, एक जो हमारी जो रेड बची है वो हम लेफ़्ट स्पीकर के साथ लगा देंगे। तो ये मैं कनेक्शन करके आपको अभी दिखाता हूँ। अच्छा, तो ये मैंने कनेक्शन कर लिए इस वायर के साथ। ये देखें, ये वायर लगा दी है हमने इस स्पीकरों को करने, सिंपल से कनेक्शन है। ठीक है, दोबारा से समझ लें, कनेक्शन इसके सिंपल से हैं। ये देखें, एक ये इस स्पीकर की 2 वायरें आएंगी, ये ठीक है, ये ब्लैक वाली तार के अंदर। ठीक है, इसके अंदर से 2 वायरें आएंगी आपकी। ठीक है, एक रेड होगी, एक गोल्डन होगी। गोल्डन को आपने क्या करना है, दोनों, एक जो राइट स्पीकर है इसके दोनों एक पे ला के आपने यहाँ पे कनेक्टेड कर देनी है। ठीक है, एक वायर इसकी बच जाएगी। ठीक है, आपने क्या करना है, जो इसकी रेड को आपने रेड के साथ लगा देना है, जो इस स्पीकर की आ रही है। ठीक है, अब आपकी दूसरी ये स्पीकर की बची जो वायर कनेक्शन बताया, पॉइंट ये वाला बचा है। ठीक है, आपने एक ये लगा देना है। ठीक है, बहुत ही आसान से कनेक्शन है, ये देख लें। ठीक है,
बहुत ही आसान से कनेक्शन है। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल अली भाई को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों को तो मिलती रहे। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। तो यार कनेक्शन की पिक्चर मैंने दे दी है एंड पे। तो अगर आपको फिर भी अगर कनेक्शन की समझ नहीं आती तो हम मुझे कमेंट्स करें या आप हमें ईमेल कर दें, तो आपको वहाँ पे कनेक्शन वगैरह के बारे में सब गाइड कर दिया जाएगा। ठीक है, कमेंट वगैरह ज़रूर करें, लाइक और शेयर ज़रूर करें अगर किसी का काम हो गया हो। अगर किसी की कनेक्शन नहीं चले तो वो भी कमेंट करे ताकि हमें वो पता चल सके कि यार आपको मसला कहाँ पे है। तो हम दोबारा से इस तरह की वीडियो बना देंगे आप लोगों के लिए। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहें। तो ताकि आप घर बैठकर ये अपनी चीज़ें को ठीक वगैरह कर लें। तो वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।